हेलो फ्रेंड्स, मैं हिनास किचन ऑन फायर में आपका स्वागत करती हूँ। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं आपके लिए अलग अलग रेसिपी बनाती रहूँ और आपके साथ शेयर करती रहूँ। मुझे आपके लिए अलग अलग रेसिपी बनाने में काफ़ी अच्छा लगता है। मौसम चेंज हुआ है और मैं अपने किचन में काढ़ा बना रही थी, तो मैंने सोचा चाहे ये रेसिपी छोटी ही क्यों ना हो, लेकिन सबके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है, तो मैं इस रेसिपी को भी आपके साथ शेयर कर लूँ। सबके घर में बड़े बुजुर्ग या छोटे बच्चे ज़रूर होते हैं, चाहे हम लोग ही क्यों ना हो। उस काढ़े को पीने से काफ़ी आराम मिलता है, जल्दी से ही खांसी ठीक हो जाती है। इसे आप ज़रूर बनाकर देखें, क्योंकि मैं जब भी मौसम चेंज होता है इस काढ़े को घर पे ज़रूर बनाती हूँ और दिन में 2 से 3 बार इस काढ़े को ज़रूर पीते हैं। जिस तरह से हम ग्रीन टी पीते हैं उसी तरह से हम इस काढ़े को भी पी सकते हैं। चलिए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि इस काढ़े को हम कैसे बनाएंगे। यहाँ पर मेरे पास एक इलेक्ट्रिक केटल है जिसमें मैं अपने इस काढ़े को तैयार करूँगी। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक केटल नहीं है तो आप इसे गैस पर भी बना सकते हैं। इस केटल के अंदर मैंने आधा लीटर पानी डाला है। आप गैस पर पतीली के अंदर पानी डालकर बना सकते हैं। अब हम बटन को ऑन करके इस पानी को उबलने देंगे। हम अपने काढ़े में क्या क्या डालेंगे ये देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने तुलसी के पत्तों को धोकर रखा है। ये 20 से 25 पत्ते हैं। हमने यहाँ पर 2 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, जिसे मैंने छीलकर और इसके बड़े बड़े टुकड़े कर लिए हैं। और यहाँ पे 5 से 6 लौंग है और 1 चम्मच यहाँ पर हमने काली मिर्च ली है साबुत। हम अपने काढ़े को इन्हीं 4 चीज़ों से बनाएंगे, क्योंकि कई लोग इसके अंदर दालचीनी, तेज़पत्ता और बड़ी इलायची, जो साबुत खड़े मसाले होते हैं जो गरम मसाले में काम आते हैं, वो भी इसमें डाल देते हैं। पर यहाँ पर मैं उन चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करूँगी, क्योंकि हमारे घर में जो बच्चे होते हैं वो इन सब चीज़ों को नहीं पिएंगे, और अगर हम वो डाल भी देते हैं तो वो काफ़ी गर्म हो जाता है, जिससे हमारे पेट में जलन होने लगती है। अगर आप इन 4 चीज़ों को लेकर काढ़ा बनाएंगे तो काढ़े के अंदर एक बहुत अच्छा टेस्ट भी होगा, और उसको पीने से आपको लगेगा कि आप जिंजर की और वह तुलसी की ग्रीन टी पी रहे हैं। और जो लोग वेट लॉस करना चाहते हैं वो इसके अंदर आधा नींबू व 1 चम्मच इसके अंदर शहद भी डाल सकता है। चलिए पानी उबल चुका है, अब हम इन सारी चीज़ों को इसके अंदर डाल देंगे। मैं केटली में इसलिए बनाती हूँ, जैसे जैसे हम काढ़ा पीते जाते हैं मैं इसके अंदर और पानी ऐड करती रहती हूँ। ये 1 से 1.5 दिन हम इसी के अंदर पानी डालकर फिर से उबाल लेंगे। आप 1 से 1.5 दिन इस काढ़े को पी सकते हैं, क्योंकि जो काली मिर्च और लौंग अदरक है उसका स्वाद इस पानी के अंदर आता जाता है। दूसरे दिन जितना काढ़ा बचा है उसे आप पीकर ख़त्म करें और फिर से आप दोबारा से इस काढ़े को फिर से बना लें। अगर आप इस काढ़े को फीका नहीं पीना चाहते तो यहाँ पर मैंने 1 चम्मच मिश्री के दाने लिए हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इस मिश्री के दानों को ज़रूर डालें, तो आपके बच्चे खुशी खुशी इसे पी लेंगे। काढ़े के अंदर हम चीनी बिल्कुल नहीं डालेंगे। अगर मीठा ऐड करना है, ठंड के दिनों में बना रहे हैं, तो आप इसके अंदर थोड़ा सा गुड़ डालें और या फिर इसके अंदर शहद डालें। चलिए अब इन सारी चीज़ों को हम इस पानी के अंदर उबाल कर अपना काढ़ा तैयार कर लेंगे। जैसे ही इसके अंदर उबाल आएगा हम इसे बंद कर देंगे और फिर हम इसे 1 घंटे के बाद ही इस काढ़े को पिएंगे, ताकि इसके अंदर हमने जो भी चीज़ें डाली हैं उसका असर इस पानी के अंदर आ जाए। चलिए उबाल आने के बाद हम इसे 1 घंटे के लिए रख देंगे। उसके बाद हम इसे निकाल कर देखेंगे। कोरोना वायरस आया हुआ है, जिसे प्लीज़ सारे फ्रेंड्स से मेरी रिक्वेस्ट है, उस वायरस को दूर करने के लिए हमें सबको एक होना पड़ेगा। जिस तरह से वायरस चैन बनाकर 1 में से 4, 4 में से 40, 40 में से 4000, 4000 में से 1 लाख, ऐसे अपनी चैन बढ़ाता जा रहा है। अगर हम घर पर रहेंगे तो वायरस हमारे पास नहीं आएगा, तो हमें भी एकजुट होकर हमें उस वायरस का मुकाबला करना है। तो प्लीज़ मेरी भी आपसे एक गुजारिश है कि आप भी सब इस वायरस की चैन को तोड़ने में सरकार का साथ दें। सरकार का साथ आप तभी दे पाएंगे जब आप सब लोग घर पर रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे। वायरस हमारे पास नहीं आ पाएगा, उसके लिए हमें घर पर रहना होगा। क्यों ना एकजुट होकर इस वायरस का मुकाबला करें। हम घर बैठे ही अपनी एक चैन बनाएं। जिस तरह से
वायरस अपनी चेन को बढ़ाता जा रहा है। हम सब घर पर बैठे और उस वायरस से मुकाबला करें। अगर हम चाहें तो इस वायरस को अपने देश से जल्दी से निकाल सकते हैं। सरकार जो भी हमें कह रही है, जो भी आदेश दे रही है, उनके आदेशों का पालन करें। अगर इस वायरस ने हमारे देश में महामारी का रूप ले लिया तो हमारे देश को कोई नहीं बचा सकता। ऐसे इटली में महामारी का रूप ले लिया है, वहाँ की सरकार ने हाथ खड़े कर दिए हैं। हमें अपनी सरकार को उस टाइम तक नहीं लाना है कि वो भी अपने हाथ खड़े करे। हमें अपनी सरकार के साथ कदम से कदम मिलाकर चलना है। वो जैसे भी बोलती है हमें उनके आदेशों का पालन करना है। जो लोग नहीं समझना चाहते उन्हें भी समझाने की कोशिश करनी चाहिए ताकि इस वायरस को हम जल्द से जल्द अपने देश से निकाल सकें। जो लोग नहीं समझना चाहते, अगर हम सब मिलकर भी उन लोगों को समझा सकते हैं तो हम अपने देश के लिए कुछ न कुछ कर सकते हैं। हम भी सरकार का साथ देते हैं ताकि हमारा देश भी इटली की तरह महामारी से न ग्रसित हो और हमारे देश को भी बचाया जा सके। 21 दिन के अंदर ही अंदर हम कोशिश करेंगे तो हमारे देश से वायरस ज़रूर चला जाएगा। मेरा वीडियो काफ़ी छोटा था तो मैंने सोचा क्यों ना मेरे मन के अंदर जो बातें चल रही हैं वो बातें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। चलिए 1 घंटा हो चुका है। अब हम इस काढ़े को छलनी की सहायता से अपने कप में छान लेंगे। ये काढ़ा काफ़ी फ़ायदेमंद है, आप इसे ज़रूर बनाएं और अपने बच्चों को व घर में बड़ों को खांसी जुकाम व सर्दी से दूर रखें। इस काढ़े को आप जब भी पिएं गरम कर कर पिएं और मेरे इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मेरे मन के अंदर जो बातें हैं वो काफ़ी लोगों तक पहुंच सके। इस काढ़े को छानने से जो भी चीज़ें इस छलनी के अंदर आती हैं, चाहे वो लौंग, काली मिर्च, अदरक, तुलसी, हमें वापस इस केटली के अंदर डालना है और साथ ही में जितना हम काढ़ा निकालते जाएं उतना हम इसमें पानी डालते जाएंगे और एक बार फिर से इसको गर्म करते रहेंगे। फ्रेंड्स, अगर मेरे इस काढ़े की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं जो भी रेसिपी बनाऊं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।